हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z8X एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं अगर आपके मोबाइल फोन में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, यानी कि आपके मोबाइल फोन से साउंड की आवाज़ नहीं आती, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा, ये वाला। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, आपके स्टेटस बार में जो ब्लूटूथ, अगर आपका ब्लूटूथ जो है किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती, तो आपको अपने ब्लूटूथ को बंद रखना है, ठीक है ना। अब दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन का अगर मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो इसे भी आपको हटा के रखना है साइलेंट मोड से, ठीक है। अगर आपका मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है, एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद करके रखना है। ये दोस्तों मैंने आपको जो 3 सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहेगी तो इससे आपके मोबाइल फोन में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, अदरवाइज फालतू के समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है ना। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको जो है अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक कर लेना है, यानी कि सिस्टम चेक कर लेना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों अगर आपके मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होगा ना, तो इससे आपके मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियां आने लग जाती हैं। तो आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करके जरूर रखना है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से किसी ब्रश या कॉटन या जैसे भी करके साफ कर लेना है। ध्यान रखना है कि आपको मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत या प्रेशर या दबाव स्पीकर में नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, जिससे आपके फोन की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट लिखना है, तो आपको नीचे की साइड ये रीसेट का ऑप्शन शो हो जाएगा। रीसेट पे टैप करना है, आपका फोन आपको डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे आपको टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फोन को रीसेट करना है, ठीक है। मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं होती है, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, सर्विस सेंटर अपने मोबाइल फोन के चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसकी वजह से आपकी ये साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपके मोबाइल फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।